Hi everyone, welcome you all on Law Vita. My name is Aradhya Gupta and today we are going to discuss comparative law. ये क्या होता है, what is its meaning, what are the certain definitions. Comparative law ये जो एक branch है law का, इसके कुछ features क्या हैं, इसका objective क्या है, and we'll also see how it originated and how with the passage of time this branch has been developed. So we'll see all of these things. I hope you will enjoy the video and it will seem very helpful for all of you. So let's begin with the meaning. Comparative law होता क्या है? So comparative law describes the comparison of various laws. So it's not a distinct body of law. देखो comparative law कोई एक particular body नहीं है, rather I can say कि ये comparison है कई सारे अलग अलग laws का जो different different countries में across the world prevail करते हैं, उन सारे laws का comparison either in terms of their similarities or in terms of their differences. So that comparison or that process of comparing the laws, this is what the body known as the comparative law. Aur ye ek individual or I can say distinct body nahi hai, right? To ye do tarike ke classification mein subdivided hai. Ek ho gaya aapka macro comparison ya macro comparative law and the other is micro comparison. To macro comparison shabd se hi samajh mein aa raha hai, taking into coverage a wider aspect, right? To macro comparison mein जो different different entire legal systems हैं अलग अलग countries के, उनके बीच में comparison किया जाता है. So that is that study of comparing the entire legal system. और on the other hand दूसरा है micro, यानी कि छोटा, एक limited aspect को हम cover कर रहे हैं. So micro comparison deals with specific situations or specific problem. For say if we take the example of punishments, right? तो एक punishment हमने एक particular specific concept पकड़ा है और हम उसको कंपेयर कर रहे हैं अलग अलग लीगल सिस्टम्स के रूल्स, रेगुलेशंस और स्टैट्यूट से, राइट? कि हाउ पनिशमेंट सिस्टम इज़ देयर इन इंडिया, हाउ इज़ इट इन कनाडा, हाउ इज़ इट इन यूएस, ब्रिटेन एट्सेट्रा. सो दिस इज़ रिलेटेड टू अ स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशन, राइट? सो दिस इज़ वॉट नोन एज द माइक्रो कंपेरिजन. वी आर डिस्कसिंग और वी आर कंपेयरिंग अ पर्टिकुलर और स्पेसिफिक कॉन्सेप्ट. सो आई होप इट इज़ क्लियर कि हाउ इट इज़ क्लासिफाइड. मैक्रो कंपेरिजन क्या डील करता है और माइक्रो कंपेरिजन क्या डील करता है, राइट? There are several themes of this discipline of comparative law. देखो comparative law को जब हम समझते हैं, इसकी research करते हैं, तो कई सारी themes हैं, कई सारे aspects हैं that we cover. तीन चार I have quoted here. Study comparison of legal system, the discovery, explanation, evaluation of similarities and differences. पहला ये aspect है कि जो different concepts हैं या जो भी हम लोग study कर रहे हैं किसी different legal systems की, we discover that, we explain that, we evaluate कि इनके बीच में क्या क्या similarities हैं and what are the differences. ये एक theme है which we discuss in comparative law. दूसरा है we discuss the concerns which influence between the legal system and how it is recepted. मतलब what is the reception of law, मतलब इन लीगल सिस्टम का एक दूसरे पे कैसा इन्फ्लुएंस पड़ता है. मतलब अगर हमारी कंट्री में पनिशमेंट्स के और क्राइम के रिलेटेड जो भी स्टैट्यूट्स हैं, जो भी लॉज हैं, वो जिस तरीके से बनाए गए हैं या जिस तरीके से इम्प्लीमेंट किए गए हैं हमारी कंट्री में, वो किस ढंग से किसी भी हमारी आइदर नेबरिंग कंट्री को या किसी भी और कंट्री को किस तरीके से इन्फ्लुएंस करती है इन देयर रिस्पेक्टिव लॉज एंड स्टैट्यूट्स, राइट? तो किस तरीके से इन्फ्लुएंस होता है एक लीगल सिस्टम का दूसरे लीगल सिस्टम में, वी डील और वी डिस्कस दैट एज वेल इन दिस पर्टिकुलर स्टडी. फर्दर we see the development of general theory of law to understand the relationship of various legal system to each other. Also इस study के माध्यम से हम कुछ general theories derive करते हैं, develop करते हैं, जिससे you know we understand the relationship अलग अलग legal systems का क्या relationship है with each other. Because हम लोग ultimately इसमें क्या कर रहे हैं, हम लोग अगर एक researcher को US, Britain और America के बीच में comparison करना है, तो वो तीन कंट्रीज़ को पकड़ेगा, उनके फॉर से अगर हम पनिशमेंट के ही बात करें तो पनिशमेंट के कॉन्सेप्ट को समझना है तो वो उसके सारे स्टैट्यूट्स, लॉज और जो भी चीज़ें हैं उन सबको क्लासिफाई करेगा, ऑब्जर्व करेगा, एनालाइज करेगा, ठीक है? उनके बीच में एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश करेगा. तो जब वो रिलेशनशिप स्टैब्लिश करेगा, उस वो किसी ना किसी
यू नो प्रिंसिपल्स पे, किसी न किसी थियोरीज पे बेस्ड हैं. तो ये जो स्टडी है कंपैरेटिव लॉ की, इट ऑल्सो हेल्प्स इन द डेवलपमेंट ऑफ सच जनरल थियोरी ऑफ लॉ विच हेल्प्स इन अंडरस्टैंडिंग द रिलेशनशिप एमंग वेरियस लीगल सिस्टम. राइट, आई होप आप लोगों को कंपैरेटिव लॉ क्या है उसकी एक अंडरस्टैंडिंग हो रही होगी, बिकॉज समहाउ द थिंग्स आर बीइंग कनेक्टेड. और मैं जो व्हेन आई एम रिपीटिंग द थिंग्स, आई एम श्योर इट इज गेटिंग यू नो फिक्स्ड इन योर माइंड. राइट, the importance of comparative law has increased in the present age of internationalism, economic globalization and democratization. Dekho aaj ki date mein jis tarike se you know globalization badh raha hai, privatization badh raha hai, you know democratization badh raha hai, people are knowing their rights, people are knowing their duties, you know there is more liberalization, there is more internationalism, there is more you know globalization, there is more trade and commerce among different countries. So in sari cheezon ki wajah se, is sare developments ki wajah se, comparative law ki bhi jo importance hai, it has increased you know with the passage of time. This is further the comparative law is the study. अब हम एक general इन सारी बातों से conclusion निकाले तो क्या है? It is simply the study of differences and similarities between the legal system of different countries. देखो यही तो मैंने अभी तक बोला, ये क्या है? एक study है different different countries के जो legal systems हैं उनके बीच के जो differences हैं, उनके बीच के जो similarities हैं, उसकी study is what? It is what? Comparative law. Right? Also, it is often designated as the comparative study of law or laws. So, इसको एक you know one liner बोले, so what is also called, it is also known as the comparative study of law or laws. Right? So, guys, this was a basic intro. What is comparative law or how we study that? Right? Intro में, general meaning में, you can write all this stuff. अब आई हैव कोटेड हियर टू डेफिनेशंस. तो अगर स्पेसिफिकली इफ यू आर राइटिंग एन आंसर और आपके क्वेश्चन में डेफिनेशंस पूछिए, सो यू कैन इजीली मेंशन दीज टू. पहला है द वोकैबुलरी इज ज्यूरिडिक. ये क्या बोल रहा है? कंपैरेटिव लॉ इज अ ब्रांच ऑफ लीगल साइंस. ध्यान से सुनना, एक एक शब्द का इंपॉर्टेंस है. कंपैरेटिव लॉ इज अ ब्रांच ऑफ लीगल साइंस हुज ऑब्जेक्ट इज टू ब्रिंग अबाउट सिस्टमैटिकली the establishment of closer relationship between what? Between the legal institution of different countries. अब देखो इसमें कुछ, देखो हर definition के like there is a trick which I apply. कोई भी definition if you have to remember, तो उसके कुछ key elements होते हैं. So वो हमें याद रखने हैं series से, and हमारी easily जो definition है वो frame हो जाती है. पहला इन्होंने बोला कि comparative law एक branch है. एक ब्रांच है किसका? लीगल साइंस का, लीगल स्टडीज का. सो इट्स अ ब्रांच ऑफ लीगल साइंस जिसका इन्होंने नेक्स्ट बोला उसका एक ऑब्जेक्टिव है. तो हुज ऑब्जेक्टिव, उसका ऑब्जेक्टिव क्या है? हुज ऑब्जेक्टिव इज टू ब्रिंग अबाउट अ सिस्टमैटिक एस्टेब्लिशमेंट. इसका ऑब्जेक्टिव है एक सिस्टमैटिक एस्टेब्लिशमेंट करना. सो एक एस्टेब्लिशमेंट करना, अब किस चीज़ का एस्टेब्लिशमेंट करना? एस्टेब्लिशमेंट ऑफ अ क्लोजर रिलेशनशिप, एक क्लोज रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करना. सो क्लोज रिलेशन इज अ सिक्स्थ एलिमेंट. राइट, एंड बिटवीन वॉट? अब रिलेशन जो आपको रिलेशन स्टेब्लिश करना है वो किसी ना किसी के बीच में करना है ना. सो बिटवीन द लीगल इंस्टीट्यूशन, बिटवीन द लीगल इंस्टीट्यूशन कह लो, लीगल सिस्टम कह लो, ऑफ डिफरेंट कंट्रीज. भाई देखो इन आठ एलिमेंट से इजिली वोकैबुलरी इज ज्यूरिडिक की कंपैरेटिव लॉ की डेफिनेशन बन गई. और आई एम श्योर याद भी होगी, एक बार साथ साथ बोलो क्या है. कंपैरेटिव लॉ इज अ ब्रांच ऑफ लीगल साइंस हुज ऑब्जेक्टिव इज टू ब्रिंग systematically establishment of closer relation between legal institution of different countries. I'm sure आप लोगों को ये याद हो गई होगी. चलिए दूसरी definition देखते हैं. दूसरी definition है Black's Law Dictionary की. So according to it, comparative law is a study of principles of legal science by comparison of various system of laws. तो उसी की तरह है, there is just a you know jumbling of words. कि यह बोल रहे हैं कि comparative law study है प्रिंसिपल्स की ऑफ लीगल साइंस. मतलब इन्होंने बोला कि कंपैरेटिव लॉ इज अ स्टडी ऑफ प्रिंसिपल्स, अलग अलग जो प्रिंसिपल्स हैं, अलग अलग जो सिद्धांत हैं किसके? लीगल साइंस के, ऑफ लीगल साइंस विच डिराइव बाय व्हाट? बाय कंपैरिजन ऑफ वेरियस सिस्टम ऑफ लॉज. ठीक है ना, कुछ नहीं है. कंपैरेटिव लॉ इज द स्टडी, स्टडी ऑफ व्हाट? स्टडी ऑफ प्रिंसिपल्स ऑफ लीगल साइंस विच डिराइव बाय कंपैरिजन ऑफ वेरियस सिस्टम्स ऑफ लॉज. राइट, the essence is same, there is just a difference of words. Right, I hope aap logo ko dono definition clear ho gayi hongi. Let's move forward. Now we'll see some of the either ye nature keh lo comparative law ka, ya fir aap characteristics keh lo, features keh lo. Right,
सो आई हैव मेंशन योर थ्री कैरेक्टर्स आ गए. पहला है इट इन्वॉल्व्स द स्टडी ऑफ डिफरेंट लीगल सिस्टम इन एन एग्जिस्टेंस इन द वर्ल्ड इंक्लूडिंग कॉमन लॉ, सिविल लॉ, सोशलिस्ट लॉ, कैनन्स लॉ, जूइश लॉ, हिंदू लॉ, इस्लामिक लॉ एक्सेट्रा. तो पहला वही है जो अभी तक पढ़ रहे हैं कि ये क्या है, what does it involve. So it involves simply study of जो different legal system है which are existing in the world. जैसे कि फिर आप include करके जितने भी आप लोगों को जो legal systems के नाम हैं you just quote them. Common law, civil law, criminal law, socialist law, यू नो हिंदू लॉ, इस्लामिक लॉ एक्सेट्रा, वो सब आप कोट कर देना. तो क्या है, इट इज़ सिंपली द स्टडी ऑफ डिफरेंट लीगल सिस्टम्स. नेक्स्ट, इट इज़ अ सिस्टमैटिक एप्लीकेशन ऑफ कंपैरेटिव टेक्निक, डिसिप्लिन, मेथड बाय विच द वैल्यूज ऑफ ह्यूमन लाइफ आर नोन एंड इवेल्युएटेड. दूसरे में उन्होंने बोला है कि ये एक सिस्टमैटिक एप्लीकेशन है. एप्लीकेशन किसका? एप्लीकेशन ऑफ कंपैरेटिव टेक्निक्स, कंपैरेटिव मेथड्स, कंपैरेटिव प्रिंसिपल्स, कंपैरेटिव डिसिप्लिन्स, जिससे एक ह्यूमन लाइफ की जो वैल्यू है इट इज़ बीइंग इवैल्यूएटेड. राइट, तो वही तो है, क्योंकि कंपैरेटिव लॉ में हम लोग अलग अलग टेक्निक्स अप्लाई कर रहे हैं, अलग अलग मेथड्स अप्लाई कर रहे हैं टू डिराइव सम और दी अदर स्टडीज. राइट, सो इट्स अ सिस्टमैटिक एप्लीकेशन. और तीसरा है, इट इज़ नॉट अ पर्टिकुलर ब्रांच ऑफ लॉ और सब्जेक्ट बट इट्स अ प्रोसेस ऑफ स्टडी ऑफ फॉरेन लॉ इन कंपेरिजन विद द लोकल लॉ. ये भी थोड़ा सा जम्बलिंग ऑफ वर्ड्स है, मीनिंग इज ऑल द सेम, कि ये कोई पर्टिकुलर ब्रांच ऑफ लॉ नहीं है, ये कोई पर्टिकुलर ब्रांच ऑफ सब्जेक्ट नहीं है, रादर ये एक प्रोसेस है, प्रोसेस ऑफ स्टडी ऑफ फॉरेन लॉ. हम लोग अपने लोकल लॉ को कंपेयर ही तो कर रहे हैं फॉरेन लॉ में, या हम लोग एक कंट्री के लॉ को दूसरी कंट्री के लॉ से कंपेयर ही तो कर रहे हैं. सो इट इज़ अ प्रोसेस ऑफ स्टडी ऑफ फॉरेन लॉ इन कंपेरिजन विद द लोकल लॉ. राइट, तो आई होप आप लोगों को तीनों फीचर्स समझ में आ गए होंगे. तीनों में अलग अलग बात की गई है. पहले में बोला है कि इट इन्वॉल्व वॉट, इट इन्वॉल्व द स्टडी ऑफ द कंपेरिजन. राइट, दूसरा में बोला है कि इट इज़ अ सिस्टमेटिक एप्लीकेशन ऑफ दोज टेक्निक्स एंड मेथड्स. और तीसरे में बोला है कि इट इज़ नॉट अ पर्टिकुलर ब्रांच ऑफ लॉ और सब्जेक्ट. राइट, आई होप कैरेक्टरिस्टिक्स या नेचर भी क्लियर होगा. अब हम लोग बात करते हैं कि कंपैरेटिव लॉ का ऑब्जेक्टिव क्या है, लाइक व्हाई वी डू द कंपैरिजन. ओके, To attain a deeper knowledge of legal systems in effect. Right? बहुत सही, मतलब एक स्ट्रेट फॉरवर्ड बात है कि हम लोग कंपैरेटिव लॉ स्टडी कर रहे हैं, लीगल सिस्टम की जो डिफरेंट लीगल सिस्टम हम लोग यू नो रिसर्च में ले रहे हैं या स्टडी में ले रहे हैं, उनकी डीपर नॉलेज को अटेन करने के लिए. सेकेंड, टू कॉन्ट्रीब्यूट इन द यूनिफिकेशन ऑफ लीगल सिस्टम. ऑब्वियसली हम लोग अलग अलग कंट्रीज की यू नो फीचर्स को और कॉन्सेप्ट को, यू नो उनकी डिफरेंसेस को, सिमिलैरिटीज को स्टडी कर रहे हैं. सो समहाउ वी आर यूनिफाइंग द डिफरेंट लीगल सिस्टम. सो दिस स्टडी इज कॉन्ट्रीब्यूटिंग टुवर्ड्स द यूनिफिकेशन ऑफ डिफरेंट लीगल सिस्टम्स. नेक्स्ट, To expand the horizons of legal mechanisms and provide for a chance to acknowledge different aspect of same offense. Yes, देखो जैसे मैंने आप लोगों को अभी initially punishment का I was taking the example कि हम लोग punishment के concept को discuss करेंगे अलग अलग countries के aspect में, अलग अलग countries के legal system में कैसे rules regulations prevail करते हैं. right? तो ये एक mechanism भी है you know which acknowledge कि एक aspect या एक offense या एक principle जो है वो अलग अलग countries में किस तरीके से prevail करता है. so we acknowledge that difference of aspect which prevail in the different countries you know taking into consideration the same offense or a same principle. Right, this is also the objective of this study. Next, to enhance the knowledge and awareness in the legal education. This is very obvious and general ki hum log comparative law ka study karte hain, so to enhance our knowledge and awareness in the legal education. Next, to assist the judges in the resolution of difficult questions. Okay, so a lot of especially international cases aise difficult questions arise ho jate hain where you know the dilemma comes where टू मोर कंट्रीज़ के जो अलग अलग स्टैट्यूट अलग अलग लॉज हैं विच क्रिएट्स अ कन्फ्यूजन और विच क्रिएट्स अ केओस इन द केस. तो वहाँ पे जज के लिए डिफिकल्ट हो जाता है टू डिटरमाइन अ यू नो एग्जैक्ट सोल्यूशन और डिसीजन. तो वहाँ पे कंपैरेटिव लॉ की जो रिसर्च हैं, जो प्रिंसिपल्स, जो जनरल प्रिंसिपल्स डिराइव हुए हैं, तो वो जो है असिस्ट करते हैं जजेस को इन रिजॉल्विंग द पर्टिकुलर केस या इन रिजॉल्विंग द डिफिकल्ट क्वेश्चन इन द केस. एंड द लास्ट ऑब्जेक्टिव इज टू कन्फर्म द यूनिफॉर्मिटी एंड हार्मनी विद इन द डिफरेंट कंट्रीज. सो अलग अलग कंट्रीज के बीच में यूनिफॉर्मिटी अटेन करना, कन्फर्म करना एंड हार्मनी, वो अटेन दैट हार्मनी एमंग डिफरेंट कंट्रीज, इट इज़ ऑल्सो द ऑब्जेक्टिव ऑफ कंपैरेटिव लॉ. सो आई होप आप लोगों को मीनिंग, डेफिनेशंस, कैरेक्टरिस्टिक्स
एंड ऑब्जेक्टिव्स क्लियर हो गए होंगे. आई हैव क्लियर्ड एवरी एस्पेक्ट फ्रॉम माई साइड, राइट. चलिए अब एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है इस लेक्चर का कि हाउ दिस कंपैरेटिव लॉ ओरिजिनेटेड, कैसे ये ओरिजिनेट हुआ, ठीक है, हाउ इट इज़ यू नो इट टुक बर्थ आई कैन से. ऑल्सो वील सी कि ये कैसे डेवलप हुआ विद द पैसेज ऑफ टाइम एंड वील बिगिन विद 19th सेंचुरी से लेके मिड 19th सेंचुरी एंड द 20th सेंचुरी में हाउ इट इवॉल्व एंड डेवलप्ड, राइट. पहले ओरिजिन की बात करते हैं. तो द फर्स्ट मैंशन ऑफ कंपैरेटिव लॉ इज डेटेड बैक टू 17th सेंचुरी वेर एन इंग्लिश ऑथर बैकन मैंशन द टर्म. देखो ये अब मैं आपको पहले ही बता देती हूँ कि आगे मैं ना 2-3 पॉइंट्स डिस्कस करूँगी इस तरीके से ही ओरिजिन में, जिसमें बहुत से सिमिलर चीज़ें लगेंगी आपको, आपको क्योंकि शी इज़ रिपीटिंग द थिंग्स, बट वहाँ पे आप मिसकन्फ्यूज़ हो जाओगे. तो बहुत ध्यान से सुनो, एक एक पॉइंट में एक ना एक डिफ्रेंसिएशन है. पहली बात क्या कर रहे हैं यहाँ पे कि जो पहला मेंशन किया था कंपैरेटिव लॉ का, पहला मेंशन मतलब कहते हैं ना कि पहली बार जिक्र किसने किया, तो पहली बार जो जिक्र हुआ था कंपैरेटिव लॉ का, इट इज़ डेटेड बैक टू 17th सेंचुरी बाय एन इंग्लिश ऑथर बैकन. बैकन एक इंग्लिश ऑथर थे जिन्होंने 17th सेंचुरी में पहली बार कंपैरेटिव लॉ का जिक्र किया था, ठीक है. ये आपका पहला पॉइंट हो गया ओरिजिन में. आगे द फर्स्ट अडॉप्शन ऑफ मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ सीम्स टू हैव बीन डन बाय रोम एंड इंग्लैंड. आगे ये बोल रहे हैं कि जो मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ का कॉन्सेप्ट था, अब ऑब्वियसली बात है जैसे हिस्ट्री होती है, हिस्ट्री भी 3 पार्ट्स में डिवाइड है, एंशियंट, मिडीवल और मॉडर्न. ज्योग्राफी भी, मतलब जितने भी स्टडीज़ हैं दे आर डिवाइडेड इनटू डिफरेंट यू नो जोन्स. तो सिमिलरली कंपैरेटिव लॉ भी एंशियंट कंपैरेटिव लॉ रहा होगा, मिडीवल कंपैरेटिव लॉ एंड द मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ. तो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ के कॉन्सेप्ट में है कि जो पहली बार अडॉप्शन किया गया था मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ का, दैट वॉज डन बाय द कंट्री ऑफ रोम एंड इंग्लैंड, द कंट्री ऑफ रोम एंड इंग्लैंड. ये चीज़ याद रखना, ये अलग कॉन्सेप्ट था, ये अलग कॉन्सेप्ट था. अब आगे बढ़ते हैं. 1829 में द टर्म कंपैरेटिव लॉ वॉज यूज बाय मिटरमेयर एंड ज़ोकारी इन देयर लीगल रिव्यू डिवोटेड टू द स्टडी ऑफ फॉरेन लॉ. 1829 में मिटरमेयर और ज़ोकारी ने इस कंपैरेटिव लॉ शब्द का इस्तेमाल किया था. अब बात आई ना कि इस टर्म का इस्तेमाल पहली बार किसने किया, सो दैट वॉज डन इन 1829 बाय मिटरमेयर. याद रख लो नाम, टफ है स्पेलिंग, लिख के देख लेना, मिटरमेयर एंड ज़ोकारी, जो अपने लीगल रिव्यू में जो कि उनकी स्टडीज थी रिलेटेड टू द फॉरेन लॉज, ठीक है, ये अलग बात थी. नेक्स्ट, अभी और थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो सकता है, ध्यान से समझते रहना, ठीक है. नेक्स्ट, द ओरिजिन ऑफ मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ कैन बी ट्रेस बैक टू द लेटिन लैंग्वेज बुक नोवा मैथडस डिसेंडाए डोसेंडिक जुरिसप्रूडेंशिया. तो अब देखो मेरी बात सुनो, पहले यहाँ पे बोला था सेकंड पॉइंट में कि जो पहली जो अडॉप्शन किया गया पहली बार मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ का, वो रोम और इंग्लैंड में किया गया. यहाँ बोल रहे हैं कि जो मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ के जो ट्रेसेस हैं, जो ट्रेसेस हैं यू नो कि फ्रॉम वेयर इट हैज़ ओरिजिनेटेड, वो वी कैन सी, वी कैन फाइंड फ्रॉम अ लैटिन लैंग्वेज बुक. एक लैटिन लैंग्वेज बुक थी, ये टफ वाली यू नो वर्ड्स की बुक है, इसको देख लो, याद कर लो, नोवा मैथडस डिसेंडाए डोसेंडिक जुरिसप्रूडेंशिया, जिसका इंग्लिश में मतलब है न्यू मैथड्स ऑफ स्टडिंग एंड टीचिंग जुरिसप्रूडेंस. इसमें पहली बार हमने ट्रेस किए द ओरिजिन ऑफ मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ, राइट. और ये लैटिन बुक है जिसको लिखा था गॉटफ्रीड विलहेम ने, गॉटफ्रीड विलहेम या गॉटफ्राइड विलहेम इन 1667, ठीक है. ये भी आपको याद रखना है, ये ओरिजिन में ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है. द ट्रेसेज ऑफ द ओरिजिन ऑफ द मॉडर्न कंपैरेटिव लॉ वॉज फाउंड इन द लैटिन बुक, दिस पर्टिकुलर बुक. अगर आप लैटिन वर्ड्स नहीं लिख पा रहे हो तो राइट इन इंग्लिश ओनली, न्यू मैथड्स ऑफ स्टडिंग एंड टीचिंग जुरिसप्रूडेंस, दैट बुक वॉज रिटन बाय गॉटफ्राइड विलहेम इन 1667, राइट. ऑल्दो एवरी लीगल सिस्टम इज यूनिक, कंपैरेटिव लॉ थ्रू स्टडीज ऑफ देयर सिमिलैरिटीज एंड डिफरेंसेज अलाउज फॉर क्लासिफिकेशन ऑफ लीगल सिस्टम व्हेन द लॉ फैमिलीज इज अ बेसिक लेवल ऑफ क्लासिफिकेशन. तो ये बोल रहे हैं कि ऑल्दो हम लोग यू नो कंपैरेटिव लॉ में वी डिस्कस द डिफरेंट लीगल सिस्टम्स, उनकी सिमिलैरिटीज और डिफरेंसेज को हम स्टडी करते हैं, और कुछ ना कुछ बेस होते हैं उस क्लासिफिकेशन के, यू नो हाउ वी क्लासीफाई द लीगल सिस्टम, देयर आर सर्टेन बेस. सो व्हाट आर दोज द मेन डिफरेंसेज, जो मेन डिफरेंसेज या यू नो सिमिलैरिटीज डिराइव होते हैं, दैट आर डन ऑन द बेसिस ऑफ
what are the sources of law, how the courts work, what is the role of precedents, how the legal system has been originated and developed. राइट, ये कुछ पर्टिकुलर हैं और भी हो सकते हैं कि एक कंट्री के फॉर एग्जांपल इंडिया का जो सोर्स ऑफ लॉ है फॉर से इट इज़ कस्टम. राइट, तो क्या यूएस का भी कस्टम है या यूएस में कस्टम एज अ सोर्स ऑफ लॉ कंसिडर किया जाता है, चाइना में क्या किया जाता है, या क्या नाम है, हमारे यहाँ प्रेसिडेंट्स की वैल्यू है, प्रेसिडेंट यानी कि जो पास डिसीजंस हैं, तो क्या और कंट्रीज में प्रेसिडेंट्स की वो सेम वैल्यू है या नहीं है. तो ये कुछ बेस है ऑफ द क्लासिफिकेशन ऑफ डिफरेंट लीगल सिस्टम विच वी डू वाइल डिस्कसिंग और वाइल स्टडिंग द कंपैरेटिव लॉ. राइट, एट फाउंडेशन इवेंट, अभी ये ऑरिजिन का ही चल रहा है थोड़ा सा. एट फाउंडेशन इवेंट द चेयर ऑफ कंपैरेटिव लॉ वाज एस्टैब्लिश्ड इन फ्रांस एट कॉलेज डी फ्रेंच इन 1832. तो क्या नाम है, फ्रांस के कॉलेज डी फ्रेंच में एक चेयर सेटअप की गई थी, एक मीटिंग हुई थी चेयर ऑन कंपैरेटिव लॉ, दैट वाज डन इन 1832. ये कुछ फैक्ट्स हैं फॉर राइटिंग योर आंसर, तो यू हैव टू रिमेंबर देम. ऑल्सो अ चेयर ऑफ कंपैरेटिव क्रिमिनल लॉ वाज ऑल्सो एस्टेब्लिश इन द यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस इन 1846. वैसे अब अगर आप ये वाले पॉइंट्स ना ओरिजिन में नहीं भी लिखो तो अभी आगे डेवलपमेंट आएगा ना, तो डेवलपमेंट में भी दीज आर रिपीटिंग इन द 19th सेंचुरी, सो यू कैन स्किप देयर फ्रॉम द ओरिजिन पार्ट, आप डेवलपमेंट में इसको ऐड कर सकते हो. तो हम बात कर रहे हैं कि जैसे फ्रांस में चेयर सेटअप हुई ऑफ कंपैरेटिव लॉ इन 1832 इन द सेम वे आफ्टर फ्यू ईयर्स इन 1846 अगेन अ चेयर ऑफ कंपैरेटिव क्रिमिनल लॉ वॉज एस्टेब्लिश इन द यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस. एक क्वेश्चन आ सकता है either in MCQ or a 2-marker, that who is the father, who is considered as father of comparative law. So presently Montesk is considered as the father of comparative law. याद रखना, बहुत important, बहुत important fact है, ठीक है, ये तो आप अपने answer में लिखना ही लिखना. तो Montesk is considered as the father of comparative law because of the comparative approach he used in his book De Aspera Des Lois. तो उनकी book थी, बहुत ही famous book है ये, politics में भी पढ़ा है हमने, political science में. De Aspera Des Lois, इस book में उन्होंने comparative approach का यूज़ किया था, एंड दैट्स द रीजन ही इज नोन एज और ही इज कंसिडर्ड एज द फादर ऑफ कंपैरेटिव लॉ, मोंटेस्क, ठीक है. इन दिस ही अप्रोच द मैथड ऑफ कंपेयरिंग द पीनल लॉज इन फ्रांस एंड इंग्लैंड बाय एनालाइजिंग द पनिशमेंट्स गिवन इन बोथ द कंट्रीज, ठीक है. तो इस पर्टिकुलर बुक में मोंटेस्क ने फ्रांस और इंग्लैंड के जो पीनल लॉज हैं उनको कंपेयर किया था, दैट वॉट आर द scenario or the what are the concepts of punishment in both of these countries. So he approached his study in this particular book of comparing the punishment in both the countries. ठीक है, so अब लिख देना पूरा, अगर for example यही question आए तो आप पूरा लिख देना तो answer पूरे पूरे marks मिलेंगे, कोई कटने के chance नहीं है. कि Montesk is considered as a father of comparative law क्योंकि उन्होंने comparative approach ली use की थी अपनी book में. book का नाम बताओ, De Aspera Des Lois. फिर उसका थोड़ा detail version दो कि in this उन्होंने ही approach the method of comparing the penal laws of which two countries, of France and England, by analyzing the punishment of both the countries. ठीक है ना, तो guys यहाँ पे हमारा origin हो गया कि कैसे comparative law originate हुआ. अब हम लोग जानते हैं कि अलग अलग centuries में किस ढंग से comparative law develop हुआ है और I can say evolve हुआ है. So we'll begin with the development in the 19th century. So in 1829, Mittermeier and Zakaria started legal review devoted to the study of foreign law. ये हमने पहले भी पढ़ा था कि 1829 में Mittermeier और Zakaria ने अपने legal review में जिसमें वो they were studying the foreign laws, उसमें उन्होंने इसका जिक्र किया था और they mentioned the comparative law. फर्दर अ चेयर ऑफ कंपैरेटिव लॉ वाज एस्टैब्लिश्ड इन फ्रांस एट कॉलेज डी फ्रांस इन 1832. देखो अब वो ये वाला फैक्ट भी हमने ओरिजिन में कवर किया था. और एक चीज़ और नोटिस करना, हम लोग क्योंकि डेवलपमेंट डिस्कस कर रहे हैं तो ईयर्स इंक्रीज होंगे, मतलब 1829 से शुरुआत हो रहा है एंड वील मूव फर्दर ओनली. राइट, 1829 के बाद 1832 में फ्रांस में कॉलेज डी फ्रांस की एक चेयर ऑफ कंपैरेटिव लॉ सेटअप की गई थी. देन फर्दर हमने पढ़ा था पहले कि 1846 में यूनिवर्सिटी ऑफ पेरिस में भी अ चेयर ऑफ कंपैरेटिव क्रिमिनल लॉ वॉज एस्टेब्लिश्ड. मच ऑफ द पायनियरिंग वर्क इन रिगार्ड टू द कंपैरेटिव लॉ वॉज डन इन इंग्लैंड. और ये एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है कि काफ़ी सारी रिसर्चेज एंड चेयर्स एंड मीटिंग्स एंड मच ऑफ द वर्क रिलेटेड टू द कंपैरेटिव लॉ वो इंग्लैंड में ही हुआ था. ठीक है,
Further, Lord Mansfield carried his studies in commercial laws of other countries with a view of evolving the English commercial laws. तो आप देखो अलग अलग writers ने, researchers ने, you know, authors ने, philosophers ने studies की अलग अलग concept को पकड़ के to you know to analyze and to discover or to you know do the research and studies of इन एस्पेक्ट ऑफ डिफरेंट कंट्रीज़. वो चार पांच कंट्रीज अपने स्टडी के अकॉर्डिंग चूज़ करते हैं, एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट चूज़ करते हैं या एक पर्टिकुलर टॉपिक चूज़ करते हैं और उसके ऊपर जो है अलग अलग कंट्रीज़ की जो है कंपैरिजन करते हैं, एंड दैट्स हाउ दे इवॉल्व देयर स्टडीज़. तो इसी तरीके से इसी रो में लॉर्ड मेंसफील्ड ने ही कैरिड आउट हिज स्टडीज़ इन रिलेशन टू द कमर्शियल लॉज और कमर्शियल लॉज ऑफ द डिफरेंट कंट्रीज़ विद द व्यू ऑफ इवॉल्विंग द इंग्लिश कमर्शियल लॉ. राइट. फर्दर इन इंग्लैंड द ग्रेट अचीवमेंट टूवर्ड्स द डेवलपमेंट ऑफ कंपैरेटिव लॉ वॉज द पब्लिकेशन ऑफ हेनरी मेन्स एंशियंट लॉ इन 1861 में एक बहुत ही रिमार्केबल और एक ग्रेट अचीवमेंट हुई थी टूवर्ड्स द डेवलपमेंट ऑफ कंपैरेटिव लॉ कि हेनरी मेन जो एक बहुत ही फेमस हिस्टोरियन है, बहुत ही फेमस यू नो रिसर्चर रहे हैं, उन्होंने एंशियंट लॉ पब्लिकेशन किया टुवर्ड्स द डेवलपमेंट ऑफ कंपैरेटिव लॉ. ही इंट्रोड्यूस अ कोरिलेटिव मेथड्स इनटू द हिस्ट्री ऑफ इंस्टीट्यूशंस. हिज स्टडीज अर्ज टू यूनिफाई, क्लासीफाई एंड जनरलाइज द इवोल्यूशन ऑफ डिफरेंट लीगल सिस्टम. तो जो बेसिकली उनकी स्टडीज थी इट वॉज यू नो फोकसिंग टूवर्ड्स और आई कैन से अर्जिंग मतलब इट वॉज डायरेक्टिंग टूवर्ड्स कि अलग अलग जो लीगल सिस्टम है दे शुड बी यूनिफाइड, दे शुड बी जनरलाइज एंड दे शुड बी क्लासीफाइड सो वेल कि वो स्टडीज़ में या रिसर्च में इट गिव्स यू नो एज और इट गिव्स अ मेजर कॉन्ट्रीब्यूशन टूवर्ड्स द ईजी रिसर्च एंड स्टडीज ऑफ कंपैरेटिव लॉ. राइट. इंस्टीट्यूट इसी रो में आगे बढ़ रहे हैं. देखो लास्ट फैक्ट था 1860 हेनरी मेन ने जो किया था अपना कॉन्ट्रीब्यूशन वो 1861 में था. फर्दर 1873 में इंस्टीट्यूट डेट्रॉइट इंटरनेशनल फाउंडेड इन 1873 इन बेल्जियम एम्प्लॉयड द कंपैरेटिव मेथड इन इट्स इन्वेस्टिगेशन ऑफ प्रॉब्लम्स कनेक्टेड विद द प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ. ठीक है. तो बेल्जियम में इंस्टीट्यूट डेट्रॉइट इंटरनेशनल में कंपैरेटिव मेथड्स के ऊपर इन्वेस्टिगेशन किया गया विच वॉज पर्टिकुलरली रिलेटेड टू द प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ की प्राइवेट इंटरनेशनल लॉ में जो जो प्रॉब्लम्स फेस की जाती हैं इट वॉज बेस्ड ऑन दैट. फर्दर इन 1894 द क्विंट प्रोफेसरशिप ऑफ कंपैरेटिव लॉ वॉज एस्टेब्लिश्ड एट यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन. देखो ये सारे जब आप डेवलपमेंट लिख रहे हो ऑब्वियसली यू नीड टू कोट ऑल दीज फैक्ट्स एंड यू नो इंस्टांसिस विच वर अकर इन द पास्ट. तो 1894 में क्विंट प्रोफेसरशिप इस्टेब्लिश की गई थी कंपैरेटिव लॉ पर एट द यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन. फर्दर इंग्लिश सोसाइटी ऑफ कंपैरेटिव लेजिस्लेशन वॉज फाउंडेड इन 1895 में इंग्लिश सोसाइटी ऑफ कंपैरेटिव लॉ इस्टेब्लिश या फाउंड की गई थी. राइट. सो दीज वर द इंस्टांसेज ऑफ 19th सेंचुरी. ऑब्वियसली बात है सिर्फ ये लिमिटेड नहीं है, बहुत सारे इंस्टांसेज हुए थे विच यू नो विच वर द रिमार्क्स ऑफ डेवलपमेंट ऑफ कंपैरेटिव लॉ, पर ये कुछ की और द मेजर इंस्टांसेज हैं विच वी हैव पर्टिकुलरली कोटेड हियर. नेक्स्ट बढ़ते हैं, ये 1895 से आगे के ही बढ़ेंगे अब हम. इट वॉज द मूवमेंट टूवर्ड्स अ यूनिफिकेशन ऑफ प्राइवेट लॉज. राइट. सो मूवमेंट टूवर्ड्स अ यूनिफिकेशन ऑफ प्राइवेट लॉ वॉज फर्स्ट सजेस्टेड बाय द फर्स्ट कांग्रेस ऑफ कंपैरेटिव लॉ विच वॉज हेल्ड इन पेरिस इन 1900. तो हमने लास्ट जो फैक्ट पढ़ा था इट वॉज इन 1895. तो 1900 में एक मूवमेंट चलाया गया कहीं ना कहीं रिसर्चर्स और जो भी यू नो ऑल दोज पीपल हु वर इन्वॉल्व इन द स्टडी ऑफ कंपैरेटिव लॉ दे यू नो स्टार्टेड द मूवमेंट टूवर्ड्स अ यूनिफिकेशन ऑफ प्राइवेट लॉज. जितने भी प्राइवेट लॉज हैं उन सबको यूनिफाई कर देना चाहिए. ठीक है. एंड इट वॉज फर्स्ट सजेस्टेड बाय, याद रख लो, इट वॉज फर्स्ट सजेस्टेड बाय द फर्स्ट कांग्रेस ऑफ कंपैरेटिव लॉ, जो फर्स्ट कांग्रेस थी विच वॉज हेल्ड इन पैरिस, जो कि पैरिस में हुई थी इन 1900. द आइडिया ऑफ यूनिफिकेशन रिसीव द ग्रेट एनकरेजमेंट फ्रॉम द एफर्ट्स ऑफ लीग ऑफ नेशन. और जो लीग ऑफ नेशन थी उसकी तरफ से बहुत ज़्यादा इंकरेजमेंट मिला था टूवर्ड्स सच यूनिफिकेशन ऑफ द प्राइवेट लॉज. लीग ऑफ नेशन का पूरा लेक्चर मैंने अपलोड किया हुआ है विच वॉज पर्टिकुलरली बेस्ड ऑन द पब्लिक इंटरनेशनल लॉ, सो इट इज देयर इन द प्लेलिस्ट, यू कैन वॉच दैट. इन रोम अ सब्सिडियरी ऑर्गन ऑफ लीग ऑफ नेशन वॉज स्टेब्लिश. अब लीग ऑफ नेशन के बहुत सारे ऑर्गन्स थे, यू नो देर लॉट ऑफ ऑर्गन्स ऑफ यूएन, जनरल असेंबली, सेक्रेटेरिएट, यू नो आईसीजे, तो इकोनॉमिक काउंसिल, सोशल काउंसिल. तो इस तरीके का एक सब्सिडरी जो ऑर्गन है वो सेटअप किया गया रोम में लीग ऑफ नेशन का. दैट वॉज, उसका नाम याद रख लो, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट
फॉर यूनिफिकेशन ऑफ प्राइवेट लॉ, वही जो कॉन्सेप्ट है वही नाम रख दिया है, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट फॉर यूनिफिकेशन ऑफ प्राइवेट लॉ वॉज एस्टेब्लिश्ड एट द इनिशिएटिव ऑफ द इटालियन गवर्नमेंट, राइट. एंड द लास्ट पॉइंट ऑफ बी पार्ट इज द इंटरनेशनल अकेडमी. देखो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, द इंटरनेशनल अकेडमी ऑफ कंपैरेटिव लॉ वॉज एस्टेब्लिश एट द हेग. हेग में कंपैरेटिव लॉ के ऊपर एक इंटरनेशनल अकेडमी सेटअप की गई थी, एस्टेब्लिश की गई थी, एंड दैट वॉज डन एट द हेग, राइट. तो ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है. और जो हमारा थर्ड और जो लास्ट पार्ट है डेवलपमेंट का, दैट वॉज द डेवलपमेंट इन द 20th सेंचुरी. सो 20th सेंचुरी मार्क्स द रियलाइजेशन दैट द पॉलिसी ऑफ लीगल आइसोलेशन इज नॉट सुइटेबल एंड एडवांटेजियस, इट इज नॉट फेवरेबल टू द ग्रोथ ऑफ यूनिफाइड लॉ. तो मतलब कहीं ना कहीं 20th सेंचुरी में ये रियलाइजेशन हुआ सारे थिंकर्स को, सारे यू नो रिसर्चर्स को, सारे फिलोसोफर्स को, कि यू नो लीगल आइसोलेशन, कि हम सिर्फ एक ही स्टडी, एक ही लॉ सिस्टम को स्टडी कर रहे हैं, एंड यू नो देर इज़ नो इंटरकनेक्शन, देर इज़ नो इंटरलिंकेज विद द डिफरेंट लीगल सिस्टम और द रिलेशनशिप बिटवीन द डिफरेंट लीगल सिस्टम. सो दैट इज नॉट एडवांटेजेस, दैट इज़ नॉट सुइटेबल. देर इज़ अ नीड ऑफ द ग्रोथ ऑफ द यूनिफाइड लॉ. अलग अलग लॉज जो हैं दे शुड यूनिफाई, दे शुड यू नो एक्सिस, दे शुड बी इंटर रिलेटेड, दे शुड बी कनेक्टेड विद ईच अदर, एंड दैट कैन लीड टू अ ग्रोथ ऑफ द एंटायर लीगल सिस्टम ऑफ द वर्ल्ड. Various institutes have been established for the purpose of carrying on research in comparative studies. So, बहुत सारे institutes set up किए गए, established किए गए for the purpose of research in the comparative studies. American Foreign Law Association was established in 1925, which published a number of papers on foreign law and long articles on the comparative topics. और American Foreign Law Association set up की गई थी 1925 में, जिन्होंने foreign law, comparative topics के ऊपर बहुत सारे articles, बहुत सारे research जो हैं वो research papers जो हैं वो publish कराए थे. The chair of historical and comparative jurisprudence was founded in at Oxford University in 1869. A chair of comparative law was established at Cambridge. मतलब अब अलग अलग countries में, अलग अलग country की universities में जो हैं chair set up की गई for the discussion, for the meetings, for these you know studies or analyzation of the comparative law. Researches on subject of comparative law has also been undertaken in the Manchester University. Right. तो ये सब चीज़ें आप देख लेना, याद कर लेना. Now let's have a conclusion in sum up the video. The origin and development of comparative law shows that the position is not discouraging and its utility is being increasingly realized. तो ऐसा नहीं है कि comparative law की जो position है, you know, it is not discouraging. Obviously, we have realized कि इसकी जो utility है वो with the passage of time increase ही हुई है, you know. With the development of, as मैंने initially बताया था, with the development of democratization, with the development of, you know, globalization, trades, etc., comparative law is now regarded as a branch of a legal technique and learning. अब आज की डेट में comparative law भी एक branch consider की जाती है of legal technique and learning. सो गाइज ये था पूरा कंपैरेटिव लॉ का इंट्रो वीडियो कह लो. हम लोगों ने काफ़ी सारी चीज़ें कवर कर ली इसमें, मीनिंग, इंट्रो, डेफिनेशंस, ओरिजिन, डेवलपमेंट, फीचर्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, राइट. आई होप आप लोग को ये लेक्चर समझ में आया हो, पसंद आया हो. कोई भी डाउट है, कोई कमी है, प्लीज़ डू लेट मी नो द कॉमेंट सेक्शन. आई विल ट्राई टू मेक देम राइट फॉर द नेक्स्ट वीडियो, राइट. And I'll meet you soon with the next video. And how did you like it? Please also let me know the comment section. Right, it does take a lot of effort, guys, to bring this in front of you all. For the notes PDF, you can either contact on our Instagram page. Uska link description mein hai. Ya fir Instagram pe nahi hai, to humare email ID pe bhi contact kar sakte ho. I'll revert you back as soon as possible by me. This was it, everyone. Take care of yourself. I'll be back soon with another lecture. Stay tuned. Have a good day. Keep studying. Bye-bye.